आज हमारे पास में ये स्टार सिटी टीवीएस बाइक स्पोर्ट्स बाइक है। इसके हेड के वाल बेंड हो गए हैं। अभी हम हेड खोल रहे हैं, बनते रहिए हमारे साथ में। अपना हेड खुल चुका है। हेड की कंडीशन बता, हेड की कंडीशन बता भाई, क्या कंडीशन है हेड की? वाल बेंड हो चुके हैं। अब हम इसका हेड के काम कराएंगे जनरल। थैंक यू।